मेरे नबी से एक साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, हमारे मोहल्ले में एक खातून रहती है, रात को तहज्जुद पढ़ती है, दिन में रोजे रखती है, पर उसकी जबान बहुत सख्त है, बहुत बेइज्जती करती है। हमने कहा जहन्नुम में जाएगी। कहा जी एक खातून है जो न नफली रोजा, लेकिन उसकी जबान का बोल बड़ा मीठा है, का वो जन्नत में जाएगी। तो सबसे आला दर्जे का मुसलमान कौन है जो किसी को तकलीफ ना पहुंचाए? फिर उसने पूछा अय्युल ईमान अफदल, सबसे आला दर्जे का मोमिन कौन है? तो आपने फरमाया हुस्नुल अखलाक, जिसके अखलाक अच्छे हों वो सबसे आला दर्जे का ईमान वाला है। क्योंकि तकलीफ ना पहुंचाना अखलाक की एक सिफत है और अखलाक की बेशुमार अक़साम। मेरे नबी ने फरमाया अच्छे अखलाक 360 सिफात का नाम है। एक सिफत भी किसी मुसलमान मर्द औरत के अंदर होगी